कश्मीर, कुपवाड़ा, जहां बर्फ सिर्फ जमीन नहीं हौसलों की परीक्षा लेती है। रैंडोरी बहक इलाके में बर्फ पर मिले ताजा पैरों के निशान। 8 जैक राइफल्स की क्यूआरटी टीम आगे बढ़ी। तेज तूफान, कम दिखाई देना, लेकिन इरादे अडिग थे। अचानक ऊंचाई से गोलियां चली। दुश्मन ने छिपकर हमला किया। भारतीय सैनिक रुके नहीं, उन्होंने तुरंत जवाबी हमला किया। बर्फ और मौत के बीच लड़ाई बेहद करीब आ गई। सामने दुश्मन और नीचे गहरी खाई। इस मुठभेड़ में देश ने अपने 5 वीर सपूत खो दिए। सूबेदार संजीव कुमार, हविलदार देवेंद्र सिंह, पैराट्रूपर बलकृष्णन, पैराट्रूपर छतरपाल सिंह, पैराट्रूपर अमित कुमार। शहीद अमर हैं। जय हिंद।